डिनर। तो अभी हैं भदावना, तो ये पड़ता है ग्वालियर से अराउंड 30 किलोमीटर दूर। तो पिकनिक स्पॉट है, अच्छा स्पॉट है। बस एक चीज़ का लोग थोड़ा गंदगी कराते हैं, उस चीज़ का ध्यान रखें तो बहुत अच्छा व्यू है। तो मैं तो इधर पहले भी आ चुका हूँ, तो सिवा कैसा लगा, मतलब ये जो 34 किलोमीटर अपन ग्वालियर से आए हैं, मतलब कैसा लगा इधर आके? मैं तो फर्स्ट टाइम आया हूँ, सुना बहुत है इसके बारे में, पर क्या सुना था? यही कि यहाँ पे वाटरफॉल है, अच्छा घूमने के लिए, पिकनिक स्पॉट अच्छा है, तो ज़्यादा ही लोग आते हैं घूमने के लिए, नहाने के लिए ज़्यादा आते हाँ, हैं। नहाने के लिए ज़्यादा, मतलब घूमने कम आएंगे, नहाते हुए ज़्यादा मिल जाएंगे लोग। सांप भी बहुत मिलेंगे, बस नहाते समय सांप का ख्याल रखना। जंगल में पड़ता है ना, तो सांप तो होंगे ही। नहीं पता तुम नहा रहे हो और नीचे से सांप आ जाए तो तुम भगते फिरो। और क्या, हालांकि वो जहरीले तो नहीं होते, जहरीले नहीं होते। सांप तो सांप ही होता है, डर सबको लगता है। मतलब व्यू अच्छा है, जंगलों के बीच बना हुआ है। अच्छा है यहाँ, हाँ आ सकते हो, व्यू अच्छा है जंगलों के बीच में, और बहुत सारे लोग मिल जाएंगे। उस टाइम पे आप डिस्टेंस का ख्याल रखो, चाहे नहीं रखो, इधर लोग नहीं रख रहे हैं, इधर पे तो बहुत सारे लोग इकट्ठे चिपके हुए मिल जाएंगे। सोशल डिस्टेंसिंग का तो यहाँ पे ख्याल नहीं रखा, फॉर्मेलिटी टाइप की भी नहीं हो रही है यहाँ पे तो फॉर्मेलिटी भी नहीं है, यहाँ पे तो दूरी बनानी पड़ रही है। ये पीछे बैकग्राउंड में जो ऐसे लोग बहुत मिल जाएंगे, अर्धनग्न अवस्था में घूमते हैं। हाँ ऐसे मिल जाएंगे आप। नीचे चल रही फोटोग्राफी, इधर पे बहुत सारे फोटोग्राफर भी मिलेंगे, स्विमर भी मिलेंगे, सब कोई। तो यहाँ पे तुम सो भी सकते हो, ये तो कोई सो रहे हैं, यहाँ पे सो भी सकते। कितने जुल्म हो रहे भैया के ऊपर, पूरी पन्नियाँ पकड़ा रखी हैं ना, इसलिए नाराज हो रहे हैं। नहाने के लिए संपूर्ण आनंद दिया जा रहा है इधर पे। बाबा ऊपर चले जाओ, झरना ज़्यादा ऊपर। तो नहाने के लिए आओ तो बस एक बात है ना, वेटिंग भी लगती है। तो लोग लाइन लगा रहे हैं कि हमारा नंबर कब आएगा, तो हम झंडे के नीचे बैठेंगे तो हम नहाएंगे जाके।